Hello everyone. So today we are going to discuss about the fistulas that can occur in the genitourinary tract, right? So this is from the same unit, unit number 5 of gynecological nursing. So let's start first with rectovaginal fistula. So a rectovaginal fistula is a medical condition where there is a fistula or abnormal connection between the rectum and the vagina. So कब हम RVF बोलते हैं, रेक्टोवेजाइनल फिस्टुला किसे बोलते हैं? When there is an abnormal connection between the rectum and the vagina, that is called as rectovaginal fistula. If the opening between the rectum and the vagina is wide, it will allow both flatulence and feces to escape through the vagina, leading to fecal incontinence, right? So this condition can lead to fecal incontinence because if the fistula is wide in nature, right? So it will allow the passage of the gas and the stool to escape from the vagina. Then comes, there is an association with recurrent urinary and vaginal infection because there is fecal incontinence from the vagina, right? So that can cause recurrent urinary and vaginal infections. The severity of the symptoms will depend upon the size of fistula. So what damage or to what extent it is going to damage the urinary tract or genitourinary tract, it depends upon the size of the fistula. Most often it appears after about 1 week or so after the delivery because it is a complication of a mismanaged case of labor, right? So it appears after like 1 week or so following a delivery, right? Then next comes causes, right? So number one, causes injuries during birth canal. So delivery related injuries are the most common cause of rectovaginal fistula. This includes tear in the perineum that extend to the bowel and or an infection of an episiotomy. Episiotomy, we all know, it is a surgical incision to enlarge the perineum during vaginal delivery, right? So if like woman has experienced perineal tear or perineal injuries, right, or any other birth injuries during the process of childbirth, so that can lead to RVF, right? These may happen following a long, difficult or obstructed labor. Or main reasons iske andar kis kya aate hain, like if the woman has experienced a prolonged labor or obstructed labor, theek hai, which has undergone unnoticeable, right? So these types of fistula may also involve injury to anal sphincter, as we have already discussed in perineal injuries. ठीक है, third degree and fourth degree में क्या होता है, anal sphincter जो होता है वो involve होता है, right? So that perineal injuries can lead to rectovaginal fistula. Then next comes Crohn's disease. Crohn's disease you might have studied in your medical surgical in second year, right? So Crohn's disease क्या होता है? It is an inflammatory bowel disease. So अगर Crohn's disease अगर उस woman को हुआ है, so there are chances of her developing this rectovaginal fistula. So it is the second most common cause of RVF. Crohn's disease is an inflammatory bowel disease in which the digestive tract lining is inflamed, right? So most women with Crohn's disease never develop a RVF, but having Crohn's disease does increase the risk of the condition. If the woman is suffering from this Crohn's disease, there are chances of her developing this rectovaginal fistula, right? Then next comes cancer or radiation treatment in pelvic area. If the woman has undergone this radiotherapy or any other cancer treatment, so there are increased chances of her developing the rectovaginal fistula. So radiation therapy for cancer in these areas can also put a woman at risk. A fistula caused by radiation usually forms within 6 months to 2 years after the treatment. Like if a woman has taken radiotherapy for a cancer treatment, then following that radiotherapy, she can develop this condition after 6 months to a gap of 2 years, right? So surgery involving your vagina, perineum, rectum or anus. Okay? If the woman has undergone any vaginal surgery, perineum surgery, rectum surgery or anal surgery, then there are increased chances of her developing RVF. So the fistula may develop as a result of an injury during surgery or leak of infection that develops afterwards. So during the surgery, agar usse koi injury hui hai in particular areas pe, vagina mein, perineum mein, rectum mein ya fir anus mein, or there were some like
you can say, conditions which has arisen and causing the infection. So RBF can develop at that particular stage. Then other causes. Other causes में आपका आ जाता है, rarely a rectovaginal fistula may be caused by infections in the anus or rectum. Sometimes infection can cause RBF, that we have discussed in the upper point also, right? So infections of small bulging pouches in digestive tract, जैसे हम क्या बोलते हैं, diverticulitis. अगर diverticulitis patient को हुआ है या long term inflammation है colon की या rectum की, जैसे हम क्या बोलते हैं, ulcerative colitis. ठीक है, देन ड्राई हार्ड स्टूल है दैट गेट स्टक इन द रेक्टम. जब स्टूल स्टक हो जाता है रेक्टम के अंदर, उसे हम क्या बोलते हैं, फीकल इम्पैक्शन और वजाइनल इंजरी. दीज ऑल कैन रिलेट टू और कैन गिव राइज टू RBF, राइट. सो वट अदर कॉजेज विल इंक्लूड डायवर्टिकुलाइटिस, अल्सरेटिव कोलाइटिस, फीकल इम्पैक्शन और वजाइनल इंजरी अनरिलेटेड टू चाइल्ड बर्थ. ठीक है, सो दीज ऑल कैन गिव राइज टू दिस कंडीशन. देन कम्स दी सिम्टम्स. सिम्टम्स अभी हमने डेफिनेशन में भी डिस्कस किया था. जो सिम्टम्स क्या होंगे, पेशेंट में पास फ्लैटुलेंस और गैस और स्टूल थ्रू दी वजाइनल ओपनिंग. सो ये सिम्टम इसका मेन है, रेक्टोवजाइनल फिस्टुला का. सो लेट्स डिस्कस विद द सिम्टम्स. सो डिपेंडिंग अपॉन द फिस्टुला साइज एंड लोकेशन, पेशेंट मे हैव माइनर सिम्टम्स और सिग्निफिकेंट प्रॉब्लम विद द कंटिनेंस एंड द हाइजीन. Signs and symptoms of RBF may include following. Number one and very common jo hai, that is passage of gas, stool or pus from the vagina. And along with that there will be foul smelling vaginal discharge. Kyunki jo patient hai, she is passing gas and stool from the vagina and even passing pus, hai na. So pus kyun hogi? Due to infection, right? So ultimately agar infection hua hai, toh that will lead to foul smelling vaginal discharge. Then next symptom hai recurrent vaginal or urinary tract infection. Patient may experience recurrent का मतलब क्या, बार बार उसको vaginal infection होते रहेंगे या फिर UTI होते रहेंगे. ठीक है, so that is the another symptom of having RBF. Then irritation or pain in the vulva, vagina and the area between the vagina and the anus, which is called as the perineum. So that particular woman, if she is having RBF, she may complain of pain in the vulval region, vaginal region or in the perineum. Then next comes dyspareunia. Dyspareunia kya hota hai? Pain during the sexual intercourse. Theek hai? So that the patient will experience if she is having rectovaginal fistula. Then comes diagnosis. How we will make diagnosis for this particular condition. So iske liye sabse important jo hota hai, that is physical examination. Theek hai? Physical examination mein jo doctor hota hai, he or she will try to locate the rectovaginal fistula and check for a possible tumor, mass, infection or abscess. ठीक है, the doctor's exam include inspecting the vagina, anus and the perineum with a gloved hand. ठीक है, उसने डॉक्टर जो होंगे वो इंस्पेक्ट करेंगे इन पर्टिकुलर रीजन्स को. ठीक है, then unless the fistula is very low in the vagina and readily visible. ठीक है, डॉक्टर में यूज अ स्पेकुलम टू सी इनसाइड योर वजाइना, है ना. कई बार क्या होता है, जो फिस्टुला फॉर्म होता है वो अपर एरिया में होता है वजाइना के, विच इज़ नॉट इजिली ऑब्जर्वेबल, यू कैन से. ठीक है, सो उस केस में क्या करेंगे, जो डॉक्टर होता है, ही और शी में यूज अ वजाइनल स्पेकुलम टू इंस्पेक्ट द कंडीशन, राइट, टू डिटेक्ट द कंडीशन. देन इंस्ट्रूमेंट सिमिलर टू अ स्पेकुलम कॉल्ड अ प्रोक्टोस्कोप मे बी इंसर्टेड इन टू एनस एंड रेक्टम. तो एनस और रेक्टम को हम किसके साथ विजुलाइज करेंगे, प्रोक्टोस्कोप के साथ. ठीक है, और वजाइनल स्पेकुलम से हम वजाइना को विजुलाइज करेंगे. ठीक है, फिजिकल एग्जामिनेशन में. देन डॉक्टर मे टेक अ सैम्पल ऑफ टिश्यू. डॉक्टर मे टेक अ सैम्पल ऑफ टिश्यू फॉर लैब एनालिसिस ड्यूरिंग द प्रोसीजर. ठीक है, वाइल द डॉक्टर इज परफॉर्मिंग वजाइनल एग्जामिनेशन और एनस और रेक्टल एग्जामिनेशन विद द हेल्प ऑफ प्रोक्टोस्कोप, देन एट द सेम टाइम ही और शी कैन टेक द सैम्पल ऑफ टिश्यूज फॉर बायोप्सी. ठीक है, जिसको कि बाद में वो स्टडी के लिए लैब के अंदर भेज सकते हैं. देन नेक्स्ट है टेस्ट. कौन कौन से टेस्ट हैं, डायग्नोस्टिक टेस्ट जो हैं वो जो कन्फर्म करेंगे इस पर्टिकुलर कंडीशन को. नंबर वन है आपका कॉन्ट्रास्ट टेस्ट. ठीक है, कॉन्ट्रास्ट टेस्ट में हम क्या करेंगे, इसे हम विजाइनोग्राम भी बोल देते हैं और बेरियम एनीमा आपने पढ़ा होगा पहले. ठीक है, बेरियम एनीमा क्या होता है, बेरियम की क्या क्वालिटी होती है, इट इज़ अ
रेडियो एक्टिव यू कैन से, ठीक है, रेडियो एक्टिव होता है ये, ठीक है, जो कलर मतलब ये रिफ्लेक्ट करता है, राइट. सो वजाइनोग्राम और अ बेरियम एनीमा कैन हेल्प आइडेंटिफाई अ फिस्टुला लोकेटिंग इन द अपर रेक्टम, ठीक है, तो हम दे सकते हैं इसको बेरियम एनीमा को. सो दीज टेस्ट यूज अ कॉन्ट्रास्ट मटीरियल टू शो द वजाइना और द बॉबल ऑन एन एक्सरे इमेज, ठीक है. जैसे हम बेरियम एनीमा देंगे तो वो आउटलाइन करता रहता है उस पर्टिकुलर एरिया को, और ये जो फिल्मिंग होगी एक्सरे इमेज से सामने हमारे पास स्क्रीन पे आ जाती है. देन सेकेंड है ब्लू डाई टेस्ट, ठीक है. ब्लू डाई टेस्ट में क्या करते हैं हम एक टेम्पून प्लेस कर देते हैं वजाइना के अंदर, ठीक है, और रेक्टम के अंदर से फिर हम एक डाई इंजेक्ट करते हैं, स्पेशली मिथिलन ब्लू, ठीक है, वो डाई हम यूज़ करते हैं, और रेक्टम से वो इंजेक्ट करेंगे और एक टेम्पून हम इंसर्ट कर देते हैं वजाइना के अंदर. तो अगर टेम्पून के अंदर ब्लू कलर आ जाएगा, क्योंकि हमने इंसर्ट किस में किया था, रेक्टम में, सो दैट इंडिकेट्स कि यहाँ पे कोई अबनॉर्मल कनेक्शन है दिस रेक्टम और वजाइना के बीच में, ठीक है. देन सीटी स्कैन कर सकते हैं. सीटी स्कैन जो होता है, इट कैन हेल्प लोकेट द लोकेशन ऑफ द फिस्टुला, और वो फिस्टुला बना किस रीजन की वजह से है वो भी हमें क्लियर हो जाएगा, वेदर इट इज़ ड्यू टू सम स्कारिंग और इट इज़ ड्यू टू सम काइंड ऑफ प्रीवियस इंजरी, ठीक है, जो हमने रीजन्स पहले पढ़े हैं. देन कम्स MRI, ठीक है. सो MRI में क्या करेंगे हम, इट कैन शो द लोकेशन ऑफ अ फिस्टुला, अगेन जो सीटी स्कैन में हम कर रहे थे, वेदर अदर पेल्विक ऑर्गन्स आर इन्वॉल्व और वेदर द पेशेंट हैव अ ट्यूमर, वो भी हमें किससे क्लियर हो जाएगा, MRI से. देन नेक्स्ट है एनोरेक्ट्रल अल्ट्रासाउंड, ठीक है. एनोरेक्ट्रल अल्ट्रासाउंड, क्योंकि अल्ट्रासाउंड है, इसमें क्या करेंगे हम, साउंड वेव्स का यूज करते हैं, है ना, टू प्रोड्यूस द वीडियो इमेज, ठीक है, और एनोरेक्टल है तो किसकी वीडियो इमेज हमें चाहिए होगी, एनस और रेक्टम की. सो जो ये जो टेस्ट है एनोरेक्टल अल्ट्रासाउंड, दिस कैन इवेल्युएट द स्ट्रक्चर ऑफ एनल स्फिंक्टर एंड मे शो चाइल्ड बर्थ रिलेटेड इंजरीज, ठीक है. ये हमें एनल स्फिंक्टर के बारे में बताएगा कि वेदर इट इज़ इंटैक्ट और इट इज़ हैविंग सम सॉर्ट ऑफ इंजरीज और परफोरेशन, ठीक है, तो वो हमें किससे क्लियर हो जाएगा, एनोरेक्टल अल्ट्रासाउंड से. देन नेक्स्ट आता है एनोरेक्टल मैनोमीटरी, ठीक है. एनोरेक्टल मैनोमीटरी जो है वो हमें क्या चीज़ हेल्प कर, किस चीज़ में हेल्प करेगा, इट विल हेल्प अस टू नो द फंक्शनिंग ऑफ द रेक्टम, ठीक है. फंक्शनिंग रेक्टम की क्या है, फीटस स्टूल को पास करने की उसमें एबिलिटी है या नहीं है, वो हमें किससे पता चलेगी, एनोरेक्टल मैनोमीटरी टेस्ट के अंदर, ठीक है. सो दिस टेस्ट मेजर्स द सेंसिटिविटी एंड फंक्शन ऑफ रेक्टम एंड कैन गिव इंफॉर्मेशन अबाउट द रेक्टल स्फिंक्टर एंड अबिलिटी टू कंट्रोल स्टूल पैसेज, राइट. देन है अदर टेस्ट. अदर टेस्ट में आपका आ जाता है जैसे कि इफ़ द फिजिशियन सस्पेक्ट्स दैट द पेशेंट हैव IBD. IBD जो हमने पढ़ा था अभी, क्रॉन्स डिसीज है, इन्फ्लामेटरी बोवल डिसीज, ठीक है. और ही और शी मे ऑर्डर अ कोलोनोस्कोपी टू व्यू द कोलोन, अगर उसको लगता है कि IBD हुआ है, ठीक है, जैसे कि अल्सरेटिव कोलाइटिस भी एक तरह का IBD के अंदर आता है, क्रोन्स डिसीज और अल्सरेटिव कोलाइटिस. तो उसमें हमने क्या करना है, IBD के केस में हम, अगर डॉक्टर को डाउट है कि IBD हुआ है, ठीक है, तो दैट डॉक्टर मे ऑर्डर अ कोलोनोस्कोपिक टू व्यू द कोलोन ऑफ द पेशेंट, ठीक है. एंड ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ कोलोनोस्कोपी जो डॉक्टर होंगे वो क्या करेंगे, बायोप्सी भी ले सकते हैं ताकि टिश्यूज को वो लैब के अंदर एनालिसिस के लिए सेंड कर सकें, ठीक है, जिससे कि डायग्नोसिस कन्फर्म हो जाएगा पेशेंट का फॉर क्रॉन्स डिसीज, राइट. देन कम ट्रीटमेंट, ठीक है. सो ट्रीटमेंट जो होती है इसकी, लाइक यू कैन से इट इज़ ऑफन इफेक्टिव, ठीक है. एंड ट्रीटमेंट फॉर द फिशुला डिपेंड्स ऑन इट्स कॉज, साइज, लोकेशन एंड इफेक्ट ऑन द सराउंडिंग टिश्यू. द ट्रीटमेंट थॉरली डिपेंड करेगी ऑन द कॉजेज, साइज एंड लोकेशन ऑफ द फिस्टुला. सो मेडिकेशन में सबसे पहले हम मेडिकेशन दे सकते हैं इसके अंदर, एंटीबायोटिक मेडिकेशन वी कैन गिव, ठीक है. एंटीबायोटिक मेडिकेशन जो होती है वो हम देते हैं बिफोर अ सर्जरी इज़ प्लान्ड, ठीक है. तो उससे पहले हम एंटीबायोटिक थेरेपी पेशेंट को देते हैं, क्यों, क्योंकि अगर हमें फिस्टुला को रिपेयर करना है तो उसके जो सराउंडिंग टिश्यूज हों वो हेल्दी हों, इसलिए हम पहले क्या देंगे, एंटीबायोटिक थेरेपी, ठीक है. और इसमें हम जो मोस्टली यूज़ करते हैं दैट इज़ इन्फ्लिक्समी मैप हम यूज़ करते हैं, जिससे कि क्या होता है, इफ़ द वुमेन इज़ हैविंग क्रॉन्स डिसीज और उसकी वजह से RBF हुआ है पेशेंट को, ठीक है, तो जो इन्फ्लिक्समी मैप है ये क्या करेगा, इट विल हेल्प इन द रिडक्शन ऑफ द इन्फ्लामेशन, ठीक है, और फिस्टुला को हील करने में भी हेल्प करता है ये.
देन कम्स सर्जरी. ठीक है, क्या क्या सर्जिकल इंटरवेंशन जो है वो हम इसमें कर सकते हैं. राइट, सो मोस्ट पीपल नीड सर्जरी टू क्लोज और रिपेयर रेक्टोवेजाइनल फिस्टुला. ज़्यादातर केसेज में हमें इसको सर्जरिकल ट्रीटमेंट हमें देना पड़ता है, और कुछ केसेज में ऐसा होता है कि जो फिस्टुला होता है इट विल हील बाय इट्स ओन. ठीक है, देन बिफोर एन ऑपरेशन कैन बी डन द स्किन एंड अदर टिश्यू अराउंड द फिस्टुला मस्ट बी हेल्दी विदाउट इन्फेक्शन और इन्फ्लामेशन. जैसे अभी आपको मैंने बताया कि एंटीबायोटिक थेरेपी हम देते हैं बिफोर प्लानिंग अ सर्जरी. सो द सर्जन में रिकमेंड वेटिंग 3 to 6 months बिफोर हैविंग अ सर्जरी टू इंश्योर द सराउंडिंग टिश्यू इज हेल्दी एंड सी इफ द फिस्टुला क्लोजेज ऑन इट्स ओन. ठीक है, तो 3 to 6 months पहले हमने क्या करना है, वी कैन लाइक गो फॉर एंटीबायोटिक्स. ठीक है, अगर हमें लगता है नहीं, मतलब एंटीबायोटिक 3 to 6 months इतना लंबे टर्म समय के लिए नहीं चलती है, मतलब सर्जन जो होगा ही और शी कैन वेट फॉर 3 to 6 months कि जो फिस्टुला है वो अपने आप से हील हो जाए. ठीक है, अपने आप से क्लोज हो जाए. राइट, सो अगर वो हील नहीं होता है अपने आप से, देन वी कैन गो फॉर सर्जिकल प्रोसीजर्स. ठीक है, जो सर्जिकल प्रोसीजर्स इसमें किए जाते हैं दैट कैन बी ईदर डन बाय अ गायनेकोलॉजिकल सर्जन और बाय अ कोलोरेक्टल सर्जन, और दे बोथ कैन परफॉर्म द प्रोसीजर इन कोलैबोरेशन. राइट, देन सर्जिकल ऑप्शंस इसमें ये आ जाते हैं. ठीक है, 4 तरह के हैं इसके अंदर. सबसे पहला है आपका स्विंग एंड एनल फिस्टुला. ठीक है, जो एनल फिस्टुला होता है उसको हम सूचर कर देंगे. ठीक है, विद द हेल्प ऑफ अ बायोलॉजिकल पैच. हम बायोलॉजिकल टिश्यू से हम एक पैच बनाते हैं, नियर बाई एरिया से ले लेते हैं. ठीक है, तो उन टिश्यूज़ का हम एक पैच बना के वहाँ पे प्लग कर देंगे फिस्टुला को. ठीक है, तो जो फिस्टुला होगा उस पर्टिकुलर पैच के अंदर ही ग्रो करता है, और जिसकी वजह से फिस्टुला जो है वो अपने आप धीरे धीरे हील होता रहता है. देन सेकेंड है यूजिंग अ टिश्यू ग्राफ्ट. ठीक है, टिश्यू ग्राफ्ट भी आप ले सकते हैं उसे क्लोज करने के लिए, और ये भी हमने नियर बाय पार्ट ऑफ द बॉडी से लेना है, या नियर बाय एरिया से जो टिश्यू होंगे, हेल्दी टिश्यू होंगे जो फिस्टुला के नियर बाय, जो उससे हम एक फ्लैप बना देंगे, फोल्डिंग फ्लैप बना देंगे, जो कि एक तरह से कवर का काम करेगा. ठीक है, तो विच विल हेल्प इन क्लोजिंग द फिस्टुला. देन रिपेयरिंग द एनल स्फिंक्टर मसल्स. ठीक है, अगर लाइक पेशेंट को क्रोन्स डिसीज हुआ है या रेडिएशन थेरेपी की वजह से फिस्टुला फॉर्म हुआ था, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, जो आसपास की एनल स्फिंक्टर मसल्स होंगी, ठीक है, उनको हम रिपेयर करेंगे. राइट, देन नेक्स्ट है परफॉर्मिंग अ क्लॉस्टमी बिफोर रिपेयरिंग अ फिस्टुला इन कॉम्प्लेक्स और रिकरेंट केसेस. ठीक है, जिनके अंदर बार बार अक्रेंस हो रही है, फिस्टुला बारी बारी फॉर्म हो रहा है ना, अगेन एंड अगेन, और कॉम्प्लेक्स केसेस हैं जिनके, तो उसमें हम क्लॉस्टमी जो है वो परफॉर्म करते हैं. ठीक है, और क्लॉस्टमी हम तब परफॉर्म करेंगे अगर हमें लगेगा कि जो सर्जरी के बिना भी मतलब अपने आप हील हो सकता है वो. ठीक है, तो उसमें हम क्लॉस्टमी परफॉर्म कर सकते हैं. एंड इन इफ अ क्लॉस्टमी इज नीडेड सर्जन मे वेट 8 to 12 weeks बिफोर रिपेयरिंग द फिस्टुला. ठीक है, अगर पेशेंट के अंदर क्लॉस्टमी का नीड है, क्लॉस्टमी का नीड किन कंडीशंस में होगा, सपोज फीकल कंटामिनेशन के चांसेस हैं, या कैंसरस ट्यूमर है पेशेंट को, या कोई एब्सेस फॉर्म हो गया है वहाँ पे. ठीक है, तब हम क्या करेंगे, क्लॉस्टमी बनाते हैं. क्लॉस्टमी में हमें पता है कि हम एब्डोमन में एक इंसिजन बनाते हैं जिससे कि जो फीकल मटेरियल होगा वो बाहर आ जाता है रेदर देन गोइंग इन टू द रेक्टम. ठीक है, तो क्लॉस्टमी उस केस में जो है वो हम कर सकते हैं. सो सर्जन में वेट 8 to 12 weeks बिफोर रिपेयरिंग द फिस्टुला इफ क्लॉस्टमी इज नीडेड. राइट, देन यूजली आफ्टर अबाउट 3 to 6 months एंड कन्फर्मेशन दैट द फिस्टुला हैज़ हील्ड. ठीक है, 3 to 6 months के बाद, ठीक है, जब हमें लगेगा कि फिस्टुला अब हील हो चुका है, तब हम क्या करेंगे, क्लॉस्टमी कैन बी रिवर्स्ड एंड नॉर्मल बॉबल फंक्शन इज रिस्टोर्ड. राइट, सो दीज आर द सर्जिकल ऑप्शंस विच आर इन्वॉल्व्ड इन द मैनेजमेंट ऑफ रेक्टोवेजाइनल फिस्टुला. देन देयर आर सम लाइफ स्टाइल एंड होम रेमेडीज. ठीक है, द पेशेंट इज हैविंग RVF, तो तब हम उसको एजुकेट कर सकते हैं इनके रिगार्डिंग. सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है दैट इज गुड हाइजीन. ठीक है, इफ द पेशेंट इज मेंटेनिंग गुड हाइजीन देन इट कैन हेल्प हर इन ईजिंग द डिस्कम्फर्ट एंड इट कैन इवन हेल्प हर इन रिड्यूसिंग द चांस ऑफ दिस वजाइनल इन्फेक्शन और UTI. देन है वॉश विद वॉटर. पेशेंट को बोलना है एवरी टाइम शी इज पासिंग लाइक स्टूल और एनी इफ शी इज एक्सपीरियंसिंग एनी वजाइनल डिस्चार्ज शी इज सपोज टू वॉश द एरिया विद
water, right? Then avoid irritants. ठीक है, so soap can dry and irritate the skin as we all know. So patient may need a gentle unscented soap. ठीक है, gentle soap लेना है which is mild and unscented है, right? And avoid harsh or scented soap and scented tampons and pads. सब avoid करने के लिए बोलना है क्योंकि उससे और ज़्यादा skin में irritation होगी, right? Then vaginal douches can increase chances of infection. तो बार बार vaginal area को जो है वो water से clean नहीं करना है क्योंकि कुछ healthy bacterias होती हैं जो कि wash away हो जाती हैं regular douching के साथ. ठीक है, then dry thoroughly. Allow the area to air dry after washing or gently pat the area dry with a clean cloth or towel. ठीक है, after washing the area you are supposed to dry it with the towel thoroughly. Then avoid rubbing with dry toilet paper. ठीक है, dry toilet paper जो होगा अगर उसे rub कर रहे हैं तो उससे और ज़्यादा skin irritation होगी, तो वो भी avoid करना है. Then applying a cream or a powder. ठीक है, moisture barrier creams जो होती हैं वो हम use कर सकते हैं to prevent irritation of the skin. So for that, that particular woman can ask the doctor to recommend a medicated cream or powder. Then advise the patient to wear cotton underwear and loose क्लोथिंग, जिससे कि स्किन इरिटेशन जो है वो और ज़्यादा कम हो जाएगी. ठीक है, सो दिस वॉज ऑल अबाउट द रेक्टोवेजाइनल फिशुला. होप अप टू दिस एवरीथिंग इज क्लियर. अगर अभी भी डाउट है तो यू कैन आस्क मी. एंड इसके बाद हमने टॉपिक करना है अब वेसिको वेजाइनल फिशुला. ठीक है, सो वेसिको वेजाइनल फिशुला जो है दैट इज एबनॉर्मल कनेक्शन बिटवीन द ब्लैडर एंड द वेजाइना. RVF में क्या था, एबनॉर्मल कनेक्शन था वेजाइना और रेक्टम के बीच में. वेसिको वेजाइनल में क्या है, एबनॉर्मल कनेक्शन है बिटवीन द ब्लैडर एंड द वेजाइना. सो दैट अलाउज द कंटिन्यूअस इनवॉलेंटरी डिस्चार्ज ऑफ द यूरिन इन टू द वेजाइनल वॉल्ट. ठीक है, तो इसमें से वेजाइना के अंदर से अब क्या बाहर निकल रहा है, यूरिन. और RVF में क्या निकल रहा था, गैस एंड स्टूल. देन इटियोलॉजी ऑफ वेसिको वेजाइनल फिशुला. सबसे पहला आपका आता है ट्रॉमेटिक केसेस, जैसे कि चाइल्ड बर्थ के टाइम पे अगर पेरिनल इंजरीज हुई हैं मदर को, दैट कैन कॉज द कंडीशन. देन पोस्ट सर्जिकल. पोस्ट सर्जिकल का मतलब है उसकी कोई सर्जरी हुई थी, है ना, यूटरस से रिलेटेड या एब्डोमिनल कोई सर्जरी हुई थी जिससे कि इंजरी हुई है और, है ना, तो दैट कैन कॉज द कंडीशन. देन एब्डोमिनल हिस्ट्रेक्टमी हुई थी, वजाइनल हिस्ट्रेक्टमी हुई थी, दैट कैन बी द कॉजेटिव फैक्टर. एंटी इनकंटिनेंस सर्जरी कोई हुई थी, ठीक है, इनकंटिनेंस को कंट्रोल करने के लिए कोई सर्जरीज हुई थी पेशेंट की, सो दैट कैन बी द अनदर रीजन. देन एंटीरियर वजाइनल वॉल प्रोलैप्स सर्जरी. ठीक है, प्रोलैप्स ऑफ यूटरस अभी हमने लास्ट टॉपिक पढ़ा था. ठीक है, अगर उसके लिए सर्जरी हुई है पेशेंट की, कौन से सर्जिकल प्रोसीजर हम करते हैं करेक्ट करने के लिए प्रोलैप्स को, कॉल्फोराफी. ठीक है, तो अगर वो हुआ है तो दैट कैन कॉज वेसिको वेजाइनल फिशुला. देन अगर वेजाइनल बायोप्सी पेशेंट का हुआ है सो दैट कैन बी अ कॉज. देन ब्लैडर बायोप्सी हुआ है, दैट कैन बी अनदर कॉज. अगर कोई और पेल्विक सर्जरी पेशेंट की हुई है सो दैट कैन बी द अनदर कॉज. देन कोई एक्सटर्नल ट्रॉमा हुआ है पेशेंट को, पेल्विक फ्रैक्चर हुआ है, कोई सेक्सुअल ट्रॉमा हुआ है. ठीक है, देन रेडिएशन थेरेपी अगर पेशेंट की हुई है, ये हमने लास्ट उसमें भी डिस्कस किया है कैंसर ट्रीटमेंट के लिए जब हम करते हैं, सो दैट कैन लीड टू फिस्टुला, वेसिको वजाइनल फिस्टुला. देन एडवांस पेल्विक मेलिग्नेंसी, कोई ट्यूमर है पेल्विस में, दैट कैन बी द कॉज. देन इन्फेक्टिशियस और इन्फ्लामेटरी कोई डिसीज है, दैट कैन बी द रीजन. देन फॉरेन बॉडी है कोई, और ऑब्स्टेट्रिक या ऑब्स्ट्रक्टेड लेबर पेशेंट ने एक्सपीरियंस किया है, प्रोलॉन्ग लेबर या ऑब्स्ट्रक्टेड लेबर, दैट कैन बी द कॉजेटिव फैक्टर फॉर दिस, अलॉन्ग विद फोर्सेप्स लेसरेशन. अगर चाइल्ड बर्थ के टाइम पे फोर्सेप्स अप्लाई किए गए थे उस वुमेन में, ठीक है, सो दैट कैन लीड टू वेसिको वजाइनल फिस्टुला. यूट्राइन रप्चर अगर उसने एक्सपीरियंस किया है और उसका ट्रीटमेंट लिया है, दैट कैन लीड टू दिस कंडीशन. देन सी सेक्शन हुआ है पेशेंट का, दैट कैन इंक्रीज इंजरी टू द ब्लैडर. ठीक है, इंक्रीज चांसेस ऑफ इंजरी टू द ब्लैडर. देन कंजेनाइटल भी होता है ये वेसिको वजाइनल फिस्टुला समटाइम्स. ठीक है, देन कम्स द क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन. अभी आपको बताया इसका मेन मैनिफेस्टेशन तो यही है, जो पेशेंट होगा शी मे एक्सपीरियंस पासिंग ऑफ द यूरिन फ्रॉम द वजाइनल वॉल्ट. ठीक है, सो दैट इज़ द मेन इसमें सिम्टम आएगा. सो इफ द फिशुला इज स्मॉल देन वाटरी डिस्चार्ज फ्रॉम द वजाइना कंपेन्ड बाई नॉर्मल वॉइडिंग मे बी द ओनली सिम्टम. अगर फिशुला साइज में स्मॉल है तो शी कैन एक्सपीरियंस वाटरी डिस्चार्ज फ्रॉम द वजाइना. ठीक है, हाउएवर अ रेडिएशन थेरेपी इंड्यूस फिशुला मे प्रेजेंट इवन अप टू 20 ईयर्स आफ्टर द ओरिजिनल इंसल्ट. कई बार क्या होता है, रेडिएशन थेरेपी उसकी सपोज 20 ईयर्स पहले हुई थी, तो 20 ईयर्स के बाद
she can experience this particular condition, VVF. Then comes diagnosis. Diagnosis में सबसे पहले आपका आता है इसमें अगेन डाई टेस्ट. ठीक है, डाई टेस्ट में क्या करेंगे हम, पेशेंट का जो ब्लैडर होता है उसमें सॉल्यूशन डाई जो है वो फिल कर देते हैं, एंड वी विल आस्क द पेशेंट टू कफ और बियर डाउन. ठीक है, और अगर कफ और बियर डाउन करने के बाद, ठीक है, हम देखेंगे कि जो डाई है, ठीक है, दैट हैज़ लाइक टर्न द टेम्पून इन साइड द वेजाइना इन टू ब्लू कलर. ठीक है, सो दैट इंडिकेट्स कि दिस कंडीशन कैन बी देयर. देन नेक्स्ट है सिस्टोस्कोपी. सिस्टोस्कोपी में हम क्या करेंगे, वी विल व्यू द इन साइड ऑफ ब्लैडर एंड यूरेथ्रा फॉर साइंस ऑफ पॉसिबल डैमेज. सो दैट इज द अनदर डायग्नोस्टिक प्रोसीजर. देन वी कैन गो फॉर रेट्रोग्रेड पाइलोग्राम. रेट्रोग्रेड पाइलोग्राम में क्या होता है, अ डाई इज इंजेक्टेड इन टू द ब्लैडर इन टू द ट्यूब्स, है ना, कौन सी ट्यूब्स, यूरेटर्स के अंदर. ठीक है, डाई हम इंजेक्ट करेंगे ब्लैडर के अंदर किसके थ्रू, यूरेटर्स के थ्रू, एंड एन एक्सरे पिक्चर इज टेकन. द एक्सरे इमेज कैन शो वेदर वुमेन हैव लीकेज बिटवीन अ यूरेटर एंड अ वजाइना. तो एक्सरे इमेज से हमें पता चल जाएगा कि यूरेटर और वजाइना के बीच में से लीकेज हो रही है, और अगर ऐसा होता है दैट इंडिकेट्स कि पेशेंट को यूरेट्रो वजाइनल फिस्चुला है, मतलब यूरेटर और वजाइना के बीच में. ठीक है, देन है फिस्चुलोग्राम. फिस्चुलोग्राम हम क्यों करते हैं, देखने के लिए कि जो वुमेन है उसके, उसको एक ही फिस्चुला डेवलप किया है उसने या इफ़ देयर आर मोर देन वन फिस्चुला, राइट. एंड इट मे इवन हेल्प इन डिटेक्टिंग अदर पेल्विक ऑर्गन्स इन्वॉल्वमेंट. ठीक है, फिस्चुलोग्राम. देन नेक्स्ट कम्स फ्लेक्सिबल सिग्मोइडोस्कोपी. सिग्मोइडोस्कोपी एज वी ऑल नो वी आर डूइंग दिस प्रोसीजर टू इंस्पेक्ट एनस एंड द रेक्टम, तो वो हम कर सकते हैं. देन सीटी स्कैन हम कर सकते हैं एंड एमआरआई कर सकते हैं, जैसे कि हमने आरवीएफ में पढ़ा था. सो दीज टू पॉइंट्स आर कॉमन, राइट. देन एक किया जाता है इसमें स्पेशल टेस्ट किया जाता है, दैट इज थ्री स्वैप टेस्ट. थ्री स्वैप टेस्ट में हम डिफ्रेंशिएट करते हैं कि किस तरह का फिस्टुला वजाइना के अंदर फॉर्म हुआ है. ठीक है, तो इसमें हमने तीन स्वैब जो है वो प्लेस करने हैं, एक के ऊपर एक वजाइना के अंदर. ठीक है, और जो ब्लैडर होता है उसको हम मिथिलिन ब्लू के साथ अगेन फिल कर देते हैं थ्रू अ रबर कैथेटर, एंड पेशेंट इज आस्क्ड टू डू सम एक्सर्शनल मैन्यूवर. एक्सर्शनल मैन्यूवर का मतलब क्या है, कफिंग करने के लिए बोलेंगे उसको, ठीक है, या उसको बियर डाउन करने के लिए बोलेंगे, एंड देन द स्वैब्स आर रिमूव्ड आफ्टर 10 मिनट्स. सो रिजल्ट्स क्या क्या आते हैं इसके, सबसे पहले हो सकता है कि देयर कैन बी डिस्कलरेशन ऑफ द टॉप मोस्ट और मिडल स्वैब. अगर सबसे ऊपर वाला स्वैब जो है वो उसका कलर जो है वो ब्लू हो गया है, ठीक है, दैट इंडिकेट्स वेसिको वजाइनल फिस्चुला, मतलब कि ब्लैडर और दिस वजाइना के अंदर जो है एबनॉर्मल कनेक्शन है. सेकेंड है अगर अपर मोस्ट स्वैब वेटिंग बट नॉट डिस्कलरेशन, ठीक है, अपर मोस्ट स्वैब जो है वो गीला हो रहा है सिर्फ, बट कलर उसका कोई चेंज नहीं हो रहा, तो दैट इंडिकेट्स यूटीरो वजाइनल फिस्चुला, मतलब कि यूरेटर और वजाइना के बीच में फिस्चुला है. एंड लास्ट वन इज डिसकलरेशन ऑफ द लोअर मोस्ट स्वैब, ठीक है, जो सबसे नीचे वाला स्वैब है वो कलर चेंज कर रहा है, बट जो ऊपर वाले दो स्वैब्स हैं उनका ना तो कलर चेंज हो रहा है ना ही वो वेट हो रहे हैं, तो दैट इंडिकेट्स यूरिथ्रो वजाइनल फिस्चुला, मतलब कि यूरेथ्रा और वजाइना के बीच में फिस्चुला फॉर्म हुआ है. देन नेक्स्ट आफ्टर ट्रेंड बर्थ अटेंडेंट्स, नेक्स्ट कम ट्रांसपोर्टेशन एंड एमरजेंसी ऑब्स्टेट्रिक केयर. ठीक है, सो वेयर एवर द डिलीवरी इज कंडक्टिंग, ठीक है, देयर शुड बी प्रॉपर ट्रांसपोर्टेशन अरेंजमेंट एंड देयर शुड बी फैसिलिटीज ऑफ एमरजेंसी ऑब्स्टेट्रिक केयर अवेलेबल, राइट. देन नेक्स्ट कम्स इंसर्ट एंड इन डेवलपिंग कैथेटर दैट एंड स्टार्ट कंटिन्यूअस क्लोज ड्रेनेज सिस्टम. सो इन डेवलपिंग कैथेटर जो है दैट शुड बी देयर ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ द लेबर. एंड नेक्स्ट है अर्ली रिकॉग्निशन ऑफ द सीपीडी एंड प्रिवेंशन ऑफ ऑब्स्ट्रक्टेड लेबर, बिकॉज जो सीपीडी है दैट कैन लीड टू ऑब्स्ट्रक्टेड लेबर. तो अर्ली रिकॉग्निशन हम कैसे कर सकते हैं, बाय मेंटेनिंग पार्टोग्राफ चार्ट. ठीक है, देन एलएससीएस शुड बी डन इन इंडिकेटेड केसेस. देन नेक्स्ट कम्स अवॉइडेंस ऑफ डिफिकल्ट फोर्सेप्स एंड डिस्ट्रक्टिव ऑपरेशंस. ठीक है, सो इफ यू थिंक दैट फोर्सेप्स शुड नॉट बी अप्लाइड इन अ पर्टिकुलर वुमेन, देन इट शुड नॉट बी अप्लाइड इन दैट केस, बिकॉज इट कैन लीड टू पेरिनियल इंजरीज एंड अदर इंजरीज विच कैन कॉज दिस पर्टिकुलर कंडीशन. देन प्रोलॉन्ग कैथेटर ड्रेनेज इन प्रोलॉन्ग और ऑब्स्ट्रक्टेड लेबर विल ऑल्सो हेल्प इन प्रिवेंटिंग वेसिको वजाइनल फिस्चुला, राइट. देन नेक्स्ट कम्स द मैनेजमेंट ऑफ वेसिको वजाइनल फिस्चुला.
सो सबसे पहले आपका आता है कंजर्वेटिव थेरेपी। सो कंजर्वेटिव थेरेपी हम उन पेशेंट्स में लेंगे जिसमें जो वजाइन इसका फिस्टुला का जो साइज है दैट इज़ वेरी स्मॉल, एंड पेशेंट जो है उसको ना तो कभी कैंसर हुआ है ना ही कभी उसको रेडिएशन थेरेपी को फेस करना पड़ा है, ठीक है। तो उसके अंदर हम कंजर्वेटिव मेजर्स ले सकते हैं। कंजर्वेटिव मेजर्स में आपका आ जाएगा सबसे पहले कॉन्स्टेंट ब्लैडर ड्रेनेज यूजिंग अ यूरिनरी कैथेटर, एंड ही और शी मे ऑल्सो रिकमेंड कौन डॉक्टर जो डॉक्टर होगा ही और शी मे ऑल्सो रिकमेंड प्लेसिंग अ यूरेट्रल स्टेंट, ठीक है। यूरेट्रल स्टेंट जो है वो कहाँ पर डलेगा, यूरेटर्स के अंदर, जो कि यूरिन को किडनी से ब्लैडर तक लेके जाएगा, ठीक है। एंड सून आफ्टर सिम्टम्स अपीयर मे हेल्प हील एंड अदरवाइज अनकॉम्प्लिकेटेड यूटेरो वजाइनल फिशुला। सो प्लेसिंग अ यूरेट्रल स्टेंट विल हेल्प इन रिलीविंग द सिम्टम्स विच हैज अकर ड्यू टू यूरेट्रो वजाइनल फिस्टुला। सो कंजर्वेटिव थेरेपी हम इन पेशेंट्स में कर सकते हैं, ठीक है, जिसका जो फिस्टुला है दैट इज स्मॉलर इन साइज। देन इफ पेशेंट हैव अ सिंपल रेक्टो वजाइनल फिस्टुला डॉक्टर मे आस्क टू चेंज द डाइट एंड मे एडवाइज टू यूज फाइबर सप्लीमेंट्स। वाई फाइबर सप्लीमेंट्स? बिकॉज जो फाइबर सप्लीमेंट्स होते हैं एक्ट्स एज अ स्टूल सॉफ्टनर एंड ऑल्सो रिलीव्स द कॉन्स्टिपेशन, तो वो हम एडवाइस करेंगे। देन है सर्जिकल ट्रीटमेंट। सर्जिकल ट्रीटमेंट में इसके दो अप्रोचेज हैं जो हम जिससे कि ये वीवीएफ जो है रिपेयर किया जाता है। वन इज थ्रू द एब्डोमिनल अप्रोच एंड अदर वन इज द लेप्रोस्कोपिक अप्रोच। एंड नाउ अ डेज लेप्रोस्कोपिक अप्रोच जो है वो हम ज़्यादा यूज कर रहे हैं। वाई? बिकॉज इट हैज़ गॉट बेटर आउटकम्स, ठीक है, एंड इट ऑल्सो हेल्प्स इन ग्रेटर विजुलाइजेशन एंड हायर सक्सेस रेट एंड लोअर रेट ऑफ कॉम्प्लिकेशंस, ठीक है। लेप्रोस्कोपिक जो टेक्निक हम है इसमें यूज करेंगे। देन नेक्स्ट कम पोस्ट ऑपरेटिव केयर इन केस ऑफ वेसिको वजाइनल फिस्टुला। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो पोस्ट ऑपरेटिव केयर की जब भी बात आएगी इसके अंदर, तो वी शुड फोकस ऑन कंटिन्यूअस ब्लैडर ड्रेनेज, ठीक है। इसमें हम फॉलिस कैथेटर जो है वो प्लेस करते हैं, एंड अगर जो फिस्टुला है दैट इज ऑल्सो इन्वॉल्विंग द ब्लैडर नेक, तो उस केस में हम बेलून को कैथेटर के इन्फ्लेट नहीं करते, हम ब्लैडर को प्लेस पे रखेंगे उसकी, सॉरी, हम कैथेटर को उसकी प्लेस पे रखते हैं बाय दिस सूचरिंग द कैथेटर ओवर देयर, ठीक है। सो पोस्ट ऑपरेटिव मैनेजमेंट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, एंड अलॉन्ग विद कंटिन्यूस ब्लैडर ड्रेनेज देयर शुड बी प्रॉपर फ्लूड इनपुट एंड आउटपुट चार्ट रिकॉर्डिंग, ठीक है, एंड कंटिन्यूस ब्लैडर ड्रेनेज भी जो है साथ में हमने कंटिन्यू रखनी है, ठीक है। एंड जो ब्लैडर इसके अंदर होगा, ठीक है, कैथेटर सॉरी जो इसमें होगा, दैट विल रिमेन 2 to 3 weeks आफ्टर द रिपेयर प्रोसीजर, ठीक है। जो सर्जरी हुई है उसके 2 से 3 हफ्ते तक पेशेंट कैथेटराइज रहता है, ठीक है, और उसके बाद हम पेशेंट को सिस्टोग्राफी करते हैं। सिस्टोग्राफी में अगर हमें लगेगा कि जो रिपेयर हमने की है दैट इज इंटैक्ट, तब हम कैथेटर को रिमूव करेंगे, अदरवाइज नहीं करते, ठीक है। सो दिस इज अबाउट द पोस्ट ऑपरेटिव केयर। कंटिन्यूइंग अगेन विद द पोस्ट ऑपरेटिव केयर, नेक्स्ट कम्स एंटीकोलिनर्जिक ड्रग। अगर पेशेंट को ब्लैडर स्पाजम हो रहा है तो वी विल प्लेस द पेशेंट ऑन एंटीकोलिनर्जिक ड्रग टू रिलीव हर फ्रॉम डिस्कम्फर्ट और पेन, राइट। देन एन एंटीसेप्टिक टेम्पून इज प्लेस्ड इन द वजाइना फॉर अ डे, ठीक है। एंटीसेप्टिक टेम्पून भी हम फॉलोइंग द प्रोसीजर, सर्जिकल प्रोसीजर, एक दिन तक हम रखेंगे, ठीक है। देन पेशेंट शुड अवॉइड सेक्शुअल इंटरकोर्स फॉर 3 months। सो पेशेंट को एडवाइस करना है टू अवॉइड सेक्शुअल इंटरकोर्स फॉर एटलीस्ट अ पीरियड ऑफ 3 months, ठीक है। सो की पोस्ट ऑपरेटिव मैनेजमेंट इसमें क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो सूचर लाइन है उसको ड्राई रखना है और अनइन्फेक्टेड रखना है, और इसीलिए हम एंटीबायोटिक्स पे जो है वो पेशेंट को रखेंगे थोड़े लंबे टाइम के लिए फॉलोइंग द सर्जिकल प्रोसीजर, ठीक है। और कब तक रखते हैं ज़्यादातर एंटीबायोटिक थेरेपी पे, जब तक कि कैथेटर जो है वो रिमूव नहीं किया है, ठीक है। देन लास्ट टॉपिक है इसमें पॉसिबल कॉम्प्लिकेशंस ऑफ सर्जिकल ट्रीटमेंट फॉलोइंग वेसिको वजाइनल फिस्टुला। सो क्या क्या हो सकता है, रिकरेंट फॉर्मेशन हो सकती है फिस्टुला की, देन देयर कैन बी इंजरी टू द यूरेटर बोवल और द इंटेस्टाइन, एंड लास्ट कॉम्प्लिकेशन विच कैन अकर ड्यू टू द सर्जिकल रिपेयर ऑफ वीवीएफ दैट इज वजाइनल शॉर्टनिंग, राइट। आई होप दिस होल टॉपिक, दीज टू टॉपिक्स आरवीएफ एंड वीवीएफ इज क्लियर टू यू ऑल, एंड इफ यू आर हैविंग एनी डाउट्स और एनी क्वेरीज यू कैन कॉल मी और व्हाट्सएप मी। थैंक यू सो मच।